मूंगने की सब्जी। कढ़ाई में डाल दिया तेज पत्ता जीरा। यह बन गया हमारा पेस्ट। इसमें सभी चीज़ मिक्स कर दी है। प्याज अदरक है लहसुन है। साधारण तरीके से बना रहे हैं। यह है मिर्च पाउडर धनिया पाउडर और हल्दी। गाइस अब इसमें हम पेस्ट डालेंगे। देख रहे होंगे आप। थोड़ा चम्मच चला लें। अब इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी, 1 चम्मच धनिया पाउडर। इसको हम पानी में रखेंगे थोड़ी देर, जो मिक्स हो जाएगा। इसे हमने लो फ्लेम पे पकने दिया। अब इसके बाद हो गया पेस्ट तैयार। अब इसमें डालेंगे मिर्च धनिया और हल्दी का पेस्ट जो हमने अभी गीला करके रखा था। इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। इसको थोड़ा लो फ्लेम पे चुनने देंगे। अब इसके अंदर हम खड़े लहसुन डालेंगे। ये भी काफ़ी अच्छे रहते हैं, अच्छे लगते हैं चुनने के बाद। आप देख रहे होंगे इसे थोड़ा इसको फ्राई करना पड़ेगा, ये पक जाएंगे। हमारा मसाला तैयार हो गया गाइस। अब इसमें हम मुंगना डालेंगे जो हमने काटा है। तो बढ़िया डाल देते हैं। फिर इसके बाद तो मिक्स कर देंगे। देख रहा हूँ बस। अब इसे थोड़ा मिक्स कर लेते हैं चम्मच चला के। देख रहे होंगे गाइस अच्छी तरीके से मिक्स हो गया है। अब इसे हम फिर से पकने के लिए रख देते हैं 10 से 15 मिनट के लिए, तब तक कि हम लो फ्लेम पे ही पकने देते हैं। अगर आप पानी डालना चाहो तो पानी डाल सकते हैं। मैं इसमें थोड़ा सा पानी भी छोड़ूंगा, थोड़ा रस वाला होना चाहिए। तो गाइस इसमें थोड़ा सा पानी डाल देते हैं। देख पा रहे होंगे गाइस हमारी मूंगने की सब्ज़ी बढ़िया तैयार हो गई है, पक गई है। हमने थोड़ा सा इसे निकाला है आपको दिखाने। लाइक शेयर कमेंट्स करके बताएं आपको कैसा लगा वीडियो।